आइए दोस्तों, सकलैनी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। खैर मकदम है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग जहां भी होंगे इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। देखिए, सकलैनी हेल्थ केयर से आज तक जो भी दवाइयां पहुंचाई जाती हैं उन्हें इस्तेमाल करके आप फ़ायदा उठा रहे होंगे। तो आइए दोस्तों, आज हम बात करते हैं उन लोगों की जिन लोगों को खांसी और बलगम की शिकायत है। तो दोस्तों, खांसी और बलगम से बचने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें, जिससे कि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए, जिससे कि ज़रूरतमंदों तक कि उसके पहुंच सकें, इसका फ़ायदा उठा सकें। तो आइए दोस्तों, जिन लोगों को सर्दी की बिना पर खांसी है या सर्द गर्म की बिना पर, आजकल मौसम जो चल रहा है चेंज हो रहा है, इससे सर्द गर्म लोगों के अंदर ज़्यादा हो रहा है। बुखार की शिकायत भी बहुत हो रही, प्लेटें भी बहुत कम। तो इस मौसम में अक्सर सफाई का ज़्यादा ख्याल रखें और खान पान का भी अपने ख्याल रखें और मच्छरों से भी बचे रहें। तो दोस्तों, खांसी से बचने के लिए, बलगम से बचने के लिए बहुत ही आसान और बहुत ही छोटा नुस्खा है, जिसे इस्तेमाल करके इंशाअल्लाह आप अपनी खांसी को बहुत जल्द ही ख़त्म कर सकते हैं। अपने बलगम को, इसके साथ में नज़ला जुकाम किसी तरह का हो, इंशाअल्लाह सारा ख़त्म हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हमें करना क्या है। सबसे पहले हमें 3-4 पत्ते तुलसी के ले लेने। ठीक है, तुलसी के पत्ते लेने के बाद 2 लौंगे ले लें। 2 लौंगे लेने के बाद 3-4 काली मिर्च ले लें। ठीक है, 3-4 काली मिर्च लेने के बाद थोड़ा सा अदरक ले लें। अब इन्हें सबको हमें करना क्या है, चाय जैसे आप बनाते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको चाय में डाल देनी है। ठीक है, इसकी आप चाय बनाकर कम से कम दिन में 3 बार पिए। इंशाअल्लाह इसके इस्तेमाल करने से सर्द गर्म की खांसी हो या बलगम की शिकायत हो या सर्दी के मौसम में जो खांसी होती है, मौसमी खांसी जो होती है, खांसी जुकाम जो होता है या जो नज़ला जुकाम होता है, इंशाअल्लाह इसके इस्तेमाल करने से आपका नज़ला जुकाम, सर जो भारी रहता है और जो खांसी जो सीने पे अजीब सी सड़क खड़र खड़र सी रहती है, ये सारी इंशाअल्लाह आपकी ख़त्म हो जाएंगी। तो देखिए दोस्तों, बहुत बेहतरीन नुस्खा है। इस नुस्खे को इस्तेमाल कीजिए, इसका फ़ायदा उठाइए। दोस्तों, फिर अगले वीडियो में मिलता हूँ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय।